नमस्कार आपण पाहतो आहात बदल न्यूज मराठी दिनांक सतरा एप्रिल रोजी रामनवमीच्या निमित्ताने अकोला गांधी चौकात अनेक उपक्रम साकारण्यात येणार अकोला गांधी चौक परिसरात पंधरा वर्षापासून रामनवमीची देखावे व सांस्कृतिक उपक्रम साकार करणाऱ्या रा, राम उत्सव समितीच्या वतीने यावर्षी सुद्धा राम भक्तांसाठी गांधी चौकात भव्य राम दरबार साकार करण्यात येणार असून एक लाख अकरा हजार नागरिकांना अयोध्येतील रामललाचे तैलचित्र वितरित करून विविध उपक्रमांच्या मा माध्यमातून ही रामनवमी साजरी करण्यात येणार असल्याची माहिती राम, राम उत्सव समितीच्या वतीने आज दिनांक सात एप्रिल दोन हजार चोवीस रोजी आर्य समाज भवनात आयोजित पत्रकार परिषदेत माहिती देण्यात आली यावेळी समितीचे मार्गदर्शक नितीन खंडेलवाल पवन पाडिया समितीचे अध्यक्ष विक्रांत देशमुख कार्याध्यक्ष ॲडव्होकेट पप्पू मोरवाल महामंत्री भरत मिश्रा महिला संयोजिका दीपिका ठाकूर संयोजक अमरीश शुक्ला आदींची या पत्रकार परिषदेला उपस्थिति होती पितने 14 सालों से श्री राम उत्सव समिति जो है अकोला जिले में ही नहीं बल्कि तो संपूर्ण महाराष्ट्र में एक जो अकोला जिला ऐसा है कि तो जहां पर श्री राम उत्सव समिति जो है धार्मिक कार्यक्रम का तो आयोजन करती है उसी के साथ कुछ सामाजिक उपयोगी सुद्धा कार्यक्रम जो है आयोजित करती है क्योंकि धर्म के साथ जो है मानव जाति कल्याण के लिए हर समय काम करते ही रहना चाहिए तो और यही हमारा हिंदू धर्म बताता है और और जिसका सर सेनापति जैसा हो भगवान और भरत, तो जब होगा तो वो कैसा होगा वो जरूर अद्भुत होगा और उसी की जो झलकी है हमारे को श्री राम नवमी जब है हमारे उत्सव जब हम करेंगे उस समय हमको दिखने वाली है धार्मिक कार्यों के साथ सामाजिक उपक्रम भी हम इसका बहुत बड़े बड़े पैमाने पर कर रहे हैं जैसा कि एक शैक्षणिक एजुकेशन के तौर पर नितिन की खंडेलवाल जी ने जो अपना उत्साह बताया है अभ्यासिका शुरू कर रहे हैं उसी प्रकार के हम जो उत्सव कर रहे हैं उसके अंदर जो है महिला एवं अपने जो छोटे बच्चे हैं उनकी देखरेख सुरक्षा के लिए भी भरत भैया ने जो है समिति गठित की है जिसके अंदर की कोई घटना वगैरह ना हो समिति का जो कार्य है वो पिछले चौदह सालों से तो आप देख ही रहे हैं बड़े पैमाने पर बढ़ रहा है और इसकी झल झलक आपको इस पंद्रहवें साल में मिलने वाली है निश्चित ही भगवान राम का कार्य है आप सभी लोगों का सहकार्य जरूरी आप सभी लोगों से विनंती हाथ जोड़ के विनंती करता हूँ कि भाई सामाजिक आपने को आज जो है दुनिया में बताना है कि भाई धार्मिक कामों के साथ में सामाजिक कार्य करना भी जरूरी है क्योंकि भगवान राम ने हमें कहा है कि जो है मानव धर्म सबसे पहले है संस्कार अपने जो है वो सबसे पहले है हम अगर समाज का काम करेंगे समाज के लिए उपयोग जो जो भी कार्यक्रम है वो वो अगर आप करेंगे तो निश्चित ही हमारे महाराष्ट्र के लिए तो हमारे देश की भी प्रगति होती है सभी का स्वागत करते हैं हम हर साल तरह हम घाट पर एक भव्य को बुलाकर हम मंडलों से हम उनके उन्हीं इन, के हाथों से हम आरती करवाते हैं इसी तरह से हम इस साल भी सभी को हम सभी महिलाओं को बुलाकर महाआरती का भी सभी सभी, सभी को निवेदन करें और एक बड़ा सेल्फी पॉइंट बना रहे हैं में सभी महिलाओं को बुलाकर वहाँ पे बच्चों के लिए बड़ों के लिए और वहाँ पे सभी अच्छा सा भव्य आयोजन करते हैं उसी के लिए हम इस साल हम सभी के तरह से अद्भुत अद्भुत करने वाले हैं नवीन अपडेट मिलने चैनल ला लाइक आ सब्सक्राइब नक्की करा